get low when the whistle go. Get low when the whistle go. हेलो एंड वेलकम गाइस टू असम क्रिएटिविटी। क्या आप भी है इस आवाज़ से परेशान? तो ये मेरी ऑल्टो K10 में हो रही है, तो ये मेरे पहले भी होती थी। तो मेरे को पहले लगा कि अपनी जो ये देती है ये आवाज़ कर रही है, पर ऐसा नहीं था। बताता हूँ इस पर क्या रीज़न है, किस वजह से ये आवाज़ आ रही है आपके इंजन में। आप अच्छे से सुन लीजिए कैसी आवाज़ है। तो ये आवाज़ आती है क्लच के मूवमेंट पे। और आपने देखा होगा अधिकतर ऐसा होता है जब आप सर्विस वगैरह पे भेजते होंगे तब ये आवाज़ आती होगी। तो इसके बाद से तो इस आवाज़ का एक सॉल्यूशन है कि आपकी क्लच को जो एडजस्ट करना पड़ेगा, आपको ढीला करना पड़ेगा क्लच को। वो कैसे होगा मैं बताता हूँ। ऑल्टो K10 में कहाँ पे देखता है क्लच एडजस्टमेंट का, और आप घर पे कर सकते हैं इसे या नहीं कर सकते हैं वो मैं बता देता हूँ आपको, तो देखते रहिए फ्रेंड्स। जैसे कि आप देख ही सकते हैं ये जो चीज़ है ये क्लच का एडजस्टमेंट यहाँ से होता है। अपने मेरे को ही ढूंढने में बहुत हालत ख़राब हो गई, तो अपने को इसके नॉब को ढीला करना है। यहाँ पे एक बोल्ट रहता है, ये देख सकते हैं आप। इसको ढीला करना है तो आपकी आवाज़ आना बंद हो जाएगी। और अगर आपके में फ्री प्ले ज़्यादा होता है गाड़ी के क्लच में तो उसको टाइट करके आप सही कर सकते हो उसे। तो दिखाता हूँ मैं कैसे होएगा वो। बस आपको कुछ नहीं करना, इसको या हाथ से और ढीला करना है क्लच को। तो देखते हैं, करते हैं। तो आप देख सकते हैं ये है और इसके पीछे है ये स्क्रू, ये इसके उसके लिए लगा रखा है जिससे कि वो एक ही जगह पे रहे। तो इसको थोड़ा सा ढीला करना है अपने को। जैसा कि आप देख सकते हैं, अब थोड़ा सा ये प्ले, ज़्यादा नहीं है, इतना सा। अब देखते हैं चलाकर गाड़ी को कि अब भी आवाज़ कर रही है या नहीं कर रही है, या और ढीला करने की ज़रूरत है और टाइट करने की ज़रूरत है। देखते हैं, चलिए चालू करने जा रहा हूँ। अब आप देख सकते होंगे बिल्कुल आवाज़ नहीं कर रही है गाड़ी। और ये मैंने रेस दी, ये क्लच दबाया, क्लच में थोड़ा सा प्ले ज़रूर आ गया है, पर आप देख सकते हैं। और थोड़ा सा टाइट कर देते हैं अपन, जिससे कि ये प्रॉब्लम भी सही हो जाए। ज़्यादा प्ले भी नहीं रहे, ज़्यादा प्ले रहना भी सही बात नहीं है गाड़ी के लिए। तो बस इस प्रॉब्लम से छुटकारा मिल जाएगा आपको, कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। ये देखिए, जैसे मैं इसको टाइट करने लगूँगा ये आवाज़ बढ़ने लग जाएगी। इस वजह से इसको इतना ढीला कर दीजिए कि बस आवाज़ आना बंद हो जाए। अब देखिए, अब आवाज़ नहीं आ रही है, और थोड़ा सा ढीला कर देते हैं जी। अब बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आएगी इसमें। थोड़ा सा प्ले ज़रूर रहेगा। इसको इतना टाइट कर देते हैं बस। और इसके बाद में कैप लगा देते हैं इस पर, जिससे कि ये कहीं आगे पीछे ना खिसके। ठीक है। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना ना भूलें। और ऑल्टो K10 के वीडियो देखने के लिए बने रहिएगा हमारे साथ में। थैंक यू गाइस, थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो।